हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जय राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए DSSSB का 51/13 का आपका रिजल्ट आ चुका है। यदि आपने अभी तक रिजल्ट चेक नहीं किया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाइए अपना रिजल्ट ज़रूर चेक करें। तो देखिए अब आपका नेक्स्ट स्टेप है वो टाइपिंग टेस्ट रहेगा। कितने की स्पीड मांगी गई है आपकी नोटिफिकेशन में, चलिए देखते हैं। तो देखिए आपका 51/13 का है। MCD में आपकी वैकेंसी थी LDC की, 12th पास पे बेस पर आपकी वैकेंसी थी। तो देखिए टाइपिंग स्पीड मांगी आपकी 35 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश एंड 30 वर्ड पर मिनट इन आपकी हिंदी ऑन कंप्यूटर पे। 10 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। रिलैक्सेशन विल बी गिवन टू द फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट्स एज पर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंस्ट्रक्शन एंड ऑर्डर। तो देखिए अब आपकी टाइपिंग है, हो सकता है आपकी टाइपिंग नवंबर दिसंबर में हो जाए, अभी कंफर्म नहीं है। जैसे ही कुछ कंफर्म अपडेट मिलेगी आपसे ज़रूर शेयर की जाएगी। लेकिन अब आप मान के चलिए आपका नवंबर में टाइपिंग हो सकती है, तो अपनी टाइपिंग अभी से स्टार्ट कर दीजिए। 35 वर्ड पर मिनट आपकी इंग्लिश की रहेगी, 30 वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी की रहेगी। 10 मिनट का आपका टाइम पीरियड रहेगा, 10 मिनट का आपकी टाइपिंग टेस्ट रहेगा। तो देखिए किस प्रकार से आपकी टाइपिंग और कैलकुलेट की जाएगी। तो देखिए आपका पेनल्टी, यदि आपकी एक गलती होती है तो आपके 2 वर्ड्स विल बी डिडक्टेड एवरी सिंगल मिस्टेक। एक मिस्टेक पर आपके 2 वर्ड वो काट लिए जाएंगे। नेट स्पीड निकलेगी आपकी। तो देखिए इसका कंप्लीट डिटेल्स है जो टाइपिंग की, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, अच्छे से वीडियो में बताया हुआ है। तो वो वीडियो आप देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दिया जाएगा। यही एक अपडेट थी जो आपसे शेयर करनी थी। 35 वर्ड पर मिनट आपकी इंग्लिश की स्पीड रहेगी और हिंदी की 30 वर्ड पर मिनट रहेगी। कंप्यूटर पे आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा, 10 मिनट की आपकी टाइपिंग रहेगी। 1900 ग्रेड पे आपकी वैकेंसी है। 51/13 टोटल आपकी 345 वैकेंसी है, जिसमें एक्सेसमैन की 31 इंक्लूडिंग है ये। PH की आपकी OH की 4, HS की 3 और VH की 3। तो यही एक इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। चैनल पर न हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जो प्रेस करें ताकि हर वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू सो मच।